वो कौन सा सियालकोट भाई, लाहौर में। तो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम वर्कशॉप जाएंगे और वर्कशॉप में जाके हम इसका मैकेनिकल काम करवाएंगे, जिसमें इसका एक्सल का काम मेनली शामिल है। वो रिपेयर होगा। और उसके अलावा वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आइए वीडियो शुरू करते हैं। यार क्या कर रहे हो? क्या हाल है? कैसे हैं आप? शुक्र अल्लाह का, आप सुनाइए। नहीं भाई, मसला समझ आ गया आपको? जी बहुत, इसके एक्सलों का मसला है। ये किसी ने अंदर टूल हो जाए तो खराब हो जाएगी। ये किसके तरफ हो जाएगी इंशाल्लाह। मैंने कहा मेन डेस्क पे तार लाए हो आप। अच्छा अच्छा। थोड़ा बड़ा रख करना पड़ेगा। नहीं जी, ये जी हमने पार्किंग लाइट्स खोलनी है। इनको हम ये ब्लैक स्प्रे करने लगे हैं। पहले हम इनको साफ़ करेंगे और फिर उसके बाद इनके फ्रेम पे ब्लैक स्प्रे करेंगे। अब ठीक है। नहीं भाई, अपनी वर्कशॉप किधर है, ज़रा लोगों को तफसीलन बता दें, बार बार पूछ रहे हैं मुझसे। भाई ये बोल रहा है भाई, ये भाई ऊपर एड्रेस नहीं ना लिखा। मुगल ऑटो की बैक साइड पे, मुगल ऑटो की बैक साइड पे। मनगम रोड पे। कहाँ? सियालकोट में? वो कौन सा सियालकोट भाई, लाहौर में। ओके बिलाल भाई। ऑटो गेर ओके नहीं भाई। सर खैर